दोस्तों रात को मेरे पड़ोस के बच्चे ने तो इसे देखते ही रो डाला, क्योंकि इसे पहली बार देखने पर तो किसी का भी दिमाग खराब हो जाए। पर आखिर ये क्या चीज है उसे जानने से पहले अगर आप भी अपने देश से प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट्स में जय हिंद लिख दो और इस इमोजी को भी दबा दो। और अगर प्यार नहीं करते हो तो कमेंट्स में नो लिख दो। तो चलो देखते हैं कि कितने लोग इंडिया से प्यार करते हैं। दरअसल अजरबैजान में रहने वाली ये मोहतरमा एक बहुत ही डांसो मेकअप आर्टिस्ट है, जो कि कुछ ऐसे मेकअप करती है जिसे देख आपकी भी चीखें निकल जाएगी प्यार से, क्योंकि ये कुछ इस तरह की खास मेकअप को करती है जिसे ग्लास स्किन मेकअप कहते हैं, जिसे करते वक्त आपके चेहरे पर एक खास तरह के जेल को डाला जाता है और जब मेकअप पूरी तरह से हो जाती है तो आप कुछ इस तरह से इस मेकअप को किसी केंचुली की तरह निकाल सकते हो।